हे, क्या आपने कभी नोटिस किया है कि छींकने पर हमेशा हमारी आंखें ब्लिंक क्यों करती? आई एम साहिल, currently I'm third year MBBS student at GMC Chhatrapati Sambhaji. हाँ, सो ये बेसिकली रिफ्लेक्स फायरिंग बिटवीन द नर्व्स। ओके, सो ये बेसिकली है क्या? सो नाक में इरिटेशन होने पर इम्पल्स जाते हैं ब्रेन में थ्रू न्यूरॉन्स और नर्व्स। ठीक है, सो इसकी वजह से आती है हमें। तो होता ये है, कुछ सिग्नल्स इस वाले नर्व से इस अपने सबसे पास वाले नर्व तक जंप कर देते हैं, और ये जो सबसे पास वाली नर्व है ये जाती है आंखों तक। सो इसकी वजह से होते हैं हमारे आंखें ब्लिंक। सो इसे कहते हैं रिफ्लेक्स वायरिंग बिटवीन द नर्व्स, और इसी की वजह से हम छींकते समय हमारी आंखें ब्लिंक करती हैं।